5x में है, इसके बाद टंकी 1 है, फिर ये 2 मूवीज में अच्छा है, नदी है origin area. Origin area is almost forest. This area is very clean water. Station number N03 S03. Japanese. In Japan, 70% is mountain and forest. Only 30% is flat area. Here the temperature is around means less than 30. Now less than And maximum is around 35. in the summer. Some area 40. The recently little bit become higher. Maybe in summer, this area also 30, 35, 36. Very humid. Nearer to sea, so humidity will be more. It is not that high in Osaka. Humidity is not that high. This Station is not number Only in the N03 area where beach is nearer, S03. sea is nearer, there we Next stop is And they left children Odara. and Station women. number And N05. Hindus, not Muslim. Actually, what happened? Like they were asking for the religion. Which religion are you from? And when they were replying Hindu, first 2 years, Jammu Kashmir, the economy was tourism increased fourfold. Now no one will go. यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ भी शांति है। एक हाँ। तो प्रेसिडेंट को मारे जो प्रेसिडेंट कैसे मार दिए तो कहाँ का? यहाँ का प्रेसिडेंट हाँ, को हाँ। मारा। वो इलेक्शन कैंपेन के टाइम ये एक्चुअली पॉल्यूशन नहीं है करके घर साफ सुथरा रहता है, सिंपल बात है। क्या है, पॉल्यूशन नहीं है करके, नहीं तो जैसे घर का छत पूरा वाइट है। एक्चुअली सब मिला के कुल मिला के कहाँ पे डिसिप्लिन पॉल्यूशन भी क्यों है हमारे पास, रूल्स रेगुलेशन नहीं है क्या है, लेकिन पैसा देके नहीं, आज दूसरे आदमी कम है यहाँ पे। इंडिया में कितने आदमी है हर एरिया में? डिसिप्लिन है, सब चीज डिसिप्लिन हाँ, नहीं है। खुला है, आदमी बहुत है यहाँ पे, जगह भी कम है, आदमी बहुत है जगह के साथ। डेंसिटी देखिए तो बहुत डेंस है ये वाला सिटीज यहाँ का हाँ, सिटी तो डेंस रहेगा, हम लोग मुंबई से भी डेंस लग रहा है ये तो साफा। और वो टोक्यो मतलब इधर भी चर्च है। 次の駅ではください。ドアから手を離してお待ちください。We will soon be arriving at Odara. Station number N05. 各車両に優先座席を設置しています。この席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、どうぞの一言とともにお席をお譲りください。Next stop is Saidaiji. Station number N06. こ
下をご利用のお客様は駅の自動改札機 Are all these clay tiles? 大通りです。ホーム側すべてのドアが開きます。Next stop is 大通り Station number N07 बाकी जितना मटेरियल लगाए हैं सब ये है। हम लोग क्यों नहीं लगा था कि यहाँ तो जहाँ 40 डिग्री जा रहा है। हमने यहाँ का तो ठंडा रहेगा खाना महंगा है ना मैंने तो लगाता ही था इतना साफ है देखो भाई कितना साफ। हम लोग झोला झोला जाके विसर्जन करने ले जाएंगे फेंक देंगे झोला सहित। देखिए इसको पट्टी कितना 70% की फाइन फिक्स मत रखिए 500,000 का और एसेट जितना है उसका 20% है 60% है ऐसे 次の駅では到着後すぐに उसका 発車いたします。 प्रॉपर्टी お降りのお客様はお早めにご準備をお願いいたします。 इसका ドアから1 足を करोड़ 離 का してお 7 待ち लाख ください。We will soon be 10 arriving करोड़ 6 at करोड़ Old Donny सब एक Station number N07 ने इंडिया कंट्रोल कराओगे तुम जो सैलरीड है वही मराएगा। बाकी कब आराम से रहो। कैसे 次 देखो は क्योंकि तुम 奥です。 कैश का तुमको जरूरत हो तो तुम्हारे पास नहीं मिलेगा। जो नॉन ऑर्गेनाइज सेक्टर में है जो टपरी खोला हुआ है उसके पास कैश भरपूर रहेगा। Station उसके number पास कैसे रहेगा? चाय N08 वाय सबसे पिएंगे उसके पास कैसे रहेगा? गैस कम रहेगा चाय वो वाला पास रहेगा पैसा और मान लीजिए एक कंगन खरीदने का 5 लाख रुपए थोड़ी 50 लाख का खरीदेगा तो कैश ट्रांसफर है कैश ट्रांसफर गवर्नमेंट को पता चलेगा कि उसके पास आया 5 लाख रुपये तो वो एक्चुअल टैक्स पे करेगा तो आपका जो है गवर्नमेंट का ये पड़ेगा ठीक है वो बढ़ेगा और आप सबके पास इनकम आपका पता है यदि बाई सिस्टम है आप 20 लाख जिसका 20 लाख सालाना इनकम से कम होगा उसको गवर्नमेंट फ्री में देगा तभी मैं बताऊँगा कि इंडिया प्रॉफिटेबल है आप तो 10 करोड़ जिसको सालाना वो भी राशन कार्ड में राशन कार्ड देगा चावल मेरे घर में एक है गोपाल लाल अग्रवाल करते हैं आज का बात नहीं बता रहा まもなく奥です。 जो हम लोग मान लीजिए ホーム側 सालाना す 2 べ लाख ての रुपये ドア 2 が लाख 開 तक き बनाते ま थे तो उधर से सलाम देते す。 20 乗 करोड़ 車 का 券運賃は駅でお渡しいただ मेरे く घर か में बिजली बिल आता था お उस 箱 समय にご 82 注意ください。 83 रुपये